सच्चाई हमेशा खामोश रहने वाले इंसान के अंदर मिलती है। झूठ बोलने वाले तो हमेशा शोर मचाते हैं। और कभी न करना गुरूर अपने आप पर। याद रखना, अल्लाह ने हमेशा मिट्टी को मिट्टी में ही मिलाया है। और दीवारों के पास कान हो या ना हो, मगर फरिश्तों के पास कलम ज़रूर होती है। और समुंदर की लहर तो हर कोई सुन लेता है, मगर दिल की आवाज़ सिर्फ अल्लाह सुनता है।